जय श्री राम जी का नाम लेके काम करने जा रहे हैं स्टार्ट। तो भाई चेक करें, अपने पास iPhone 13 बैक ग्लास चेंज होने के लिए कस्टमर ने पहले ही कहीं से चेंज करा रखा था, अब दोबारा चेंज हो रहा है इसका बैक ग्लास। तो बैक ग्लास चेंज कराते हुए आपकी वायरलेस चार्जिंग बंद नहीं होती, तो डरना मत कि बैक ग्लास चेंज कराने के बाद कहीं वायरलेस चार्जिंग बंद नहीं हो जाएगी, इस चक्कर में आप फ़ोन ठीक नहीं करा रहे हो। वायरलेस चार्जिंग आपकी वर्किंग रहेगी प्रॉपर, जैसे पहले वर्क कर रही थी वैसे की वैसे ही। ये चेक कर सकते हो, ये होता है वायरलेस चार्जिंग वाला पॉइंट। आपके पास कोई भी आईफोन है 11 से लेके 17 प्रो मैक्स तक सब फ़ोनों के बैक ग्लास मिल जाएंगे। आपको लोकल में चाहिए या बढ़िया क्वालिटी के अंदर चाहिए, ओरिजिनल फिटिंग के साथ काम चाहिए, तो बालाजी कम्युनिकेशन पे आके चेंज करवा सकते हो। ये देखिए, बैक ग्लास उतारने के बाद कुछ ऐसा दिखता है फ़ोन बैक साइड से। सब आईफोनों के बैक ग्लास आपको सारे कलर मिल जाएंगे बहुत ही बेस्ट प्राइस के अंदर और ओरिजिनल फिटिंग के साथ। तो चैनल को फॉलो कर लो और साथ में ही रील को ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों के साथ शेयर कर दो, ताकि उनके बहुत सारे पैसे बच सके रिपेयरिंग के काम के मामले में। देखिए, पूरा ओरिजिनल फिटिंग के साथ काम करते हैं। चैनल को फॉलो कर लो।